हेलो स्टूडेंट्स, आई एम प्रेम प्रकाश शुक्ला, योर मैथमेटिक्स टीचर फ्रॉम LPM पब्लिक स्कूल। टुडे आई विल टीच यू डेसिमल फ्रैक्शंस एंड इट्स टाइप्स। डेसिमल फ्रैक्शन एंड इट्स टाइप व्हिच इज टेकन फ्रॉम डेसिमल फ्रैक्शन चैप्टर 9। चैप्टर 9 का डेसिमल फ्रैक्शन चैप्टर से हम आज जानेंगे क्या डेसिमल फ्रैक्शन और उनके टाइप्स के बारे में। डेसिमल फ्रैक्शन क्या होता है और उनके टाइप्स के बारे में। तो सबसे पहले व्हाट इज डेसिमल फ्रैक्शन। सो डेसिमल फ्रैक्शन आर फ्रैक्शन इन विच द डिनोमिनेटर इज रिपीटेड प्रोडक्ट ऑफ 10। डिनोमिनेटर इज डेसिमल फ्रैक्शंस आर the fractions in which the denominator is repeated product of 10। So decimal fractions are the fractions in which denominator is repeated product of 10। यानी कि decimal fractions ऐसे fractions को कहते हैं जिसमें denominator जो है वो 10 का repeated product होता है। For example that is 9 by 10, 11 by 100, that is 55 by 1000। So इस तरीके के आप देख सकते हैं 10, 100, 1000। 100 is repeated product of 10 and 1000 again 1000 is repeated product of 100। So in this way decimal fractions are the fractions in which the denominators is repeated product of 10। और इसी को हम दूसरे तरीके से हम लिख सकते हैं। अगर हम इसे लिखेंगे तो डेसिमल फ्रैक्शन को हम कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, 0.9, 0.11 एंड 0.05। सो इन दिस वे वी कैन राइट इन दिस वे। सो इस तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं। और इसमें जो आप ये डेसिमल, ये जो डॉट देख रहे हैं, इसी को डेसिमल पॉइंट कहा जाता है। This is known as decimal point. So in this way, this fraction is also known, also we can write in this way. So writing this way by using a dot is known as decimal fraction. So इनको हम decimal fraction इनको कह सकते हैं। ये decimal fraction है हमारे, ठीक है। अब इसके बाद अब इसमें क्या होता है, in a decimal fraction, that is 25.068, decimal fraction में two parts होते हैं, पहला whole part और दूसरा decimal part। This part is known as whole part and this part is known as decimal part। और डेसिमल पार्ट के ठीक आगे जो है आपका डेसिमल पॉइंट प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से डेसिमल नंबर में जो डेसिमल के आगे का जो हिस्सा होता है वो होल पार्ट होता है और जो डेसिमल पॉइंट के पीछे का हिस्सा होता है वो डेसिमल पार्ट होता है। तो इस तरीके से डेसिमल फ्रैक्शन में टू पार्ट होते हैं, दैट इज वन इज होल पार्ट, दैट इज इन फ्रंट ऑफ डेसिमल पॉइंट एंड बिहाइंड डेसिमल पॉइंट, that is decimal part। Now we will learn types of decimal। Types of decimal में सबसे पहले types of decimal में like decimal। Like decimal। What is like decimal? When
where 2 decimal fractions, where 2 decimal fractions have same number of digits, same number of digits in the decimal part, in the decimal part, those decimal fractions are known as divisible. Those decimal fractions are known as like decimals. So what is a like decimal? When two decimal fractions have same number of digits in the decimal part, those decimal fractions are known as like decimal. So ऐसे decimal fractions जिनके decimal part में number of digits same, उन decimal fractions को हम like decimal कहते हैं. For example में हम लिख सकते हैं example 12.5 3 1.04 1.04 3 2 3.51 etc. So you see here the number of digits in decimal part. Here the number of digits in decimal part is same. 2 digit. Here also 2 digit. Here also 2 digit. Now this is our decimal part. So when the number of digit, when same number of digit is in the decimal part, same number of digit, 2 digit, here also 2 digit, here also 2 digit. तो इस टाइप के जो decimal fractions होते हैं उनको like decimals कहा जाता है, जिनके decimal part के number of digits same, number of digits two digit number in the same way 3 4 0 3 4 and 4 3 2 1. Now you see the number of digit in decimal part is 1 2 3, and here also number of digit in decimal part is 1 2 3. So in this way, such decimal fractions which have same number of digits in the decimal part, those decimal fractions are known as like decimal. You see in the example में देख सकते हैं. तो इस टाइप के जो डेसिमल फ्रैक्शंस होते हैं उनको लाइक डेसिमल्स कहा जाता है. नाउ अनलाइक डेसिमल. So when 2 decimal fractions have different number of digits in the decimal part, those decimal fractions are
are known as unlike this one. So, unlike decimal, where two decimal fractions have different number of digits in the decimal part, those decimal fractions are known as unlike fractions, unlike decimals. So, what? For example, तो इसमें क्या है? अगर दो से ज्यादा decimal fractions दिए हैं और उसमें number of digits decimal part में अलग अलग है, तो उस condition में वैसे डेसिमल फ्रैक्शंस को अनलाइक डेसिमल कहा जाता है. एग्जांपल, एग्जांपल्स में 1.2440.34533.198 etc. सो यू सी हियर in the decimal part the number of digit is 1, here in decimal part the number of digit is 2, and in third example the number of digit is 3. So in this way you see the number of digits are different, 1, 2, 3. So any type ke jo decimal fractions hote hain unko unlike decimal kaha jata hai. To unlike decimal ka matlab hai ki aise decimal fractions jinke डेसिमल पार्ट्स के जो नंबर होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, यानी उनको जब काउंट किया जाता है तो वो डिफरेंट आने चाहिए. जैसे वहां यहाँ 1 प्लेस, यहाँ 2 प्लेस, यहाँ 3 प्लेस, तो 1, 2, 3. और लाइक डेसिमल में क्या होता है, डेसिमल प्लेसेस सेम नंबर ऑफ डिजिट्स डेसिमल पार्ट में होता है. अगर यहाँ 1 डिजिट नंबर होगा, यहाँ 1 डिजिट नंबर होगा, यहाँ 1 डिजिट नंबर होगा डेसिमल पार्ट में. और अगर यहाँ 2 डिजिट नंबर होगा तो इसमें भी 2 डिजिट नंबर होगा, इसमें भी 2 डिजिट नंबर होगा. तो इस टाइप के जो फ्रैक्शंस होंगे उन्हें लाइक डेसिमल्स कहा जाएगा डेसिमल फ्रैक्शंस को. और इस टाइप के जो डेसिमल फ्रैक्शंस होंगे जिसमें नंबर ऑफ डिजिट्स अलग अलग हैं तो उनको अनलाइक डेसिमल्स कहा जाएगा. सो इन दिस वे वी कैन नो, वी इस तरीके से हम जान गए हैं कि लाइक डेसिमल्स और अनलाइक डेसिमल्स क्या होते हैं. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज कन्वर्ट लाइक अनलाइक डेसिमल डेसिमल टू लाइक डेसिमल. अनलाइक डेसिमल को लाइक डेसिमल में कैसे चेंज करेंगे, हाउ टू कन्वर्ट अनलाइक डेसिमल टू लाइक डेसिमल. फॉर एग्जांपल So here one example is given. You see the decimal, in the decimal part the number of digits is different, one digit number, two digit number and three digit number. So what we have to do, we have to see in which decimal fraction the decimal part has higher number of digits. So in this part you see three digits, here 2 digit, here 1 digit. So what we have to do, we have to put this decimal fraction as it is and say, so what we have to do, 543.089 equals to 543.089. now next we have to take, that is 40.12. so to make it equal बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एक जीरो लगा के उसको प्लेस को हम इक्वल कर देंगे. अब यहाँ आप देखिए 3 प्लेस, 1, 2, 3 प्लेस है, यहाँ भी 1, 2, 3 प्लेस है. और अगला एग्जाम्पल
फॉर एग्जाम्पल 2.3 उसमें दैट इज 2.300, दो जीरो हम ऐड कर देंगे। कहने का मतलब है कि जो हाइयर हाइएस्ट डेसिमल पार्ट का जो प्लेस होता है उसी के इक्वल बाकी डेसिमल पार्ट्स को भी हमको जीरो ऐड करके उनके राइट साइड में उसको इक्वल बना लेना है। अब यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ भी 1, 2, 3 डेसिमल प्लेस है, यहाँ भी 1, 2, 3 डेसिमल प्लेस है, यहाँ भी 1, 2, 3 डेसिमल प्लेस है, 3 डेसिमल प्लेस। इस तरीके से जो है हम अनलाइक फैक्ट्स अनलाइक डेसिमल्स को लाइक डेसिमल में हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ देखिए आप 1, 2, 3 प्लेस, 1, 2 प्लेस, 1 प्लेस, यहाँ पे 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3। तो जो हाइयर प्लेस हाइएस्ट प्लेस होगा उसको वैसे ही रखेंगे और जिसमें जो प्लेस उससे कम होंगे उसमें उसके राइट साइड में जीरो ऐड करके हम उसको उसी प्लेस के बराबर बना लेंगे। यहाँ 1, 0 ऐड करने के लिए 3 प्लेस का हो गया, यहाँ 2, 0 ऐड करने के लिए 3 प्लेस का हो गया, क्योंकि यहाँ पे 1 प्लेस था इसलिए 2, 0 ऐड करना पड़ा, यहाँ पे 2 प्लेस था तो यहाँ पे 1, 0 ऐड करना पड़ा। तो इस तरीके से हम जो है अनलाइक डेसिमल्स को लाइक डेसिमल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इन दिस वे वी कैन कन्वर्ट अनलाइक डेसिमल्स टू लाइक डेसिमल्स। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग माई क्लास।